إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وعن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إنك لأحب إلي من نفسي وإنك لأحب إلي من أهلي ومالي وإنك لأحب إلي من ولدي وإني لأكون في البيت فأذكرك فما أصبر حتى آتي فأنظر إليك وإذا ذكرت موتي وموتك عرفت أنك إذا دخلت الجنة رفعت مع النبيين وإني إذا دخلت الجنة خشيت ألا أراك فلم يرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم شيئا حتى نزل جبرائيل عليه السلام بهذه الآية ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم سامعین، عزیز مار بہنوں، جنت اللہ کی سب سے عظیم الشان نعمت ہے. صرف اس میں داخلہ ہی ایک انسان کی کامیابی کی دلیل ہے. اللہ ارشاد فرماتا ہے فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ، جسے جہنم سے بچا لیا گیا، وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ، اور اسے جنت میں داخل کر دیا گیا، فَقَدْ فَاز، وہ کامیاب ہو گیا. اب یہاں کامیابی کے ساتھ، جنت میں داخلے کے ساتھ، جس کے بارے میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ قیامت کے دن میری تمام نیکیوں کو قبول کر لے اور اس کے بدلے میں مجھے صرف جہنم سے نجات دے دے، یہ میرے لیے بہت بڑی کامیابی ہوگی. اس لیے کہ جنت میں جانا طے ہے اگر بندے کو جہنم سے بچا لیا گیا. تو جنت میں داخلے کے ساتھ ساتھ، جہنم سے بچنے کے ساتھ جنت میں داخلہ ضروری ہے. جب تک ہم جہنم سے نہیں بچیں گے جنت میں داخلہ کہاں سے ملے گا؟ قرآن مجید میں فوز عظیم کی تعبیر استعمال کی گئی. بہت ساری آیات میں آپ دیکھیں گے اہل ایمان کے تذکرے کے بعد اللہ ارشاد فرماتا ہے ذالک الفوز العظیم، یہی فوز عظیم ہے. فوز کہتے ہیں کامیابی. کون سی کامیابی؟ ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں ایک آدمی چاہے علم کی لائن میں ہو، تجارت کی لائن میں ہو، سیاست کی لائن میں ہو، اگر وہ کسی اونچے مقام کے پر پہنچا ہوا ہے تو یقینی بات ہے کہ اس نے بہت ساری ناکامیاں اور بہت ساری غلطیوں کے بعد وہاں تک پہنچا. ایسا نہیں ہے کہ وہ ڈائریکٹلی ایک اونچے مقام پر پہنچ گیا. ہم کہتے ہیں نا غلطیاں کرنے کے بعد ہم سیکھتے ہیں، لیکن قرآن جو تعبیر استعمال کرتا ہے فوز کی، فوز ایسی کامیابی کو کہا جاتا ہے جس میں کہیں ناکامی کا منہ نہ دیکھنا پڑے، یعنی جہنم میں داخلہ نہ ہو. اس لیے کہ بہت سارے اہل ایمان ہوں گے
के तौहीद के पर कायम होंगे, लेकिन उनकी ज़िंदगी के अंदर गलतियाँ होगी, खामियाँ होगी, किसी के साथ जुल्म और ज़्यादती होगी, जिसकी बुनियाद के पर उन्हें जहन्नम में अगर अल्लाह चाहे तो दाखिल किया जाएगा और वह अपने गुनाहों की सज़ा को भुगतने के बाद जन्नत में जाएंगे, जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ात उज़्मा का बयान है। 5 मरतबा आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफ़ात करेंगे, बुखारी की बिल्कुल तवील रिवायत। जब आप शफ़ात कर चुकेंगे और आपको कहा जाएगा कि जहन्नम में जितने भी अहले ईमान हैं, चाहे उनके दिलों में राई के दाने के बराबर बल्कि उससे भी कहीं ज़्यादा कम ईमान हो, उन लोगों को बाहर निकाल लीजिए। आप शफ़ात करेंगे, उन्हें बाहर निकाल लिया जाएगा। उसके बाद जब शफ़ात बाकी नहीं रह जाएगी, तब अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम में से ऐसे लोगों को बाहर निकालेगा जो मोमिन होंगे, इंतहाई कम दर्जे वाला ईमान, इन लोगों को जहन्नम से निजात देगा। लेकिन जहन्नम से निजात के लिए इस बात को याद रखिएगा के बगैर तौहीद के निजात नहीं है। कोई ये ना समझे कि जहन्नम से निजात मिल रही है तो इसका मतलब यह है कि चलो जहन्नम में अगर कुछ दिन के लिए गए भी तो निजात मिल जाएगी। निजात सिर्फ अहले ईमान, अहले तौहीद के लिए। अल्लाह ने मुशरिकीन के बारे में बिल्कुल साफ कहा, इन्नल्लाहा ला यग़फिरु अन युशरक बिह, अल्लाह इसे माफ नहीं करेगा कि उसके साथ शिर्क किया जाए। जब वो ये कह दिया है, बात ख़त्म हो जाती है। बल्कि इन मुशरिकों के हक में खलीलुल्लाह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शफ़ात भी कबूल नहीं होगी, ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद, ना आपकी माँ, किसी को नहीं बख्शा जाएगा। यहाँ अल्लाह ने कोई कंप्रोमाइज़, कोई समझौता नहीं रखा। हम जो अकीदे के बाब में इतना ज़्यादा तवज्जो देते हैं, यूँ ही नहीं है। अकीदा बुनियाद है, जब तक ये सही नहीं होगा कुछ भी सही नहीं होगा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल तक अपनी कौम के पर इसी पर मेहनत करते रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 13 साल मक्का के अंदर इसी पर मेहनत करते रहे, अगला सबक नहीं मिला, नमाज की फर्जियत नहीं हुई, जब तक कि ये बुनियाद मजबूत नहीं हो गई। इसे गैर अहम मत समझिएगा, इसलिए कि हर चेक पोस्टों के पर आखरत में इसी के बारे में सवाल होगा। बरसखी जिंदगी का सबसे पहला सवाल, मर रब्बुक, तेरा रब कौन है? तो अगर हमारा अकीदा ही सही नहीं होगा तो कहां से निजात मिलेगी? आखरत में नामे आमाल को तोला जाएगा, वहां पर भी यही अकीदा काम आएगा। तिर्मिजी की जो तवील रिवायत, एक आदमी के 99 रजिस्टर गुनाहों से भरे हुए, ताहद निगाह, सिर्फ एक कार्ड होगा जिसमें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा होगा, यानी वह अपने अकीदे के बारे में मुखलिस रहा होगा। वहां पर उसने कोई समझौता और किसी किस्म की दगाबाजी, बेवफाई नहीं की। नतीजा क्या होगा? अल्लाह तबारक व तआला कहेगा कि इन अली बिताका, इन अली हसना, कि मेरे पास तेरी एक नेकी है। उसके बाद कार्ड निकाला जाएगा जिसमें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा होगा। एक पर्ले में रखा जाएगा, दूसरे पर्ले में 99 रजिस्टर ताहद निगाह गुनाहों से भरे हुए, लेकिन अल्लाह की तौहीद उसके तमाम गुनाहों के पर गालिब आ जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, फला यस्कुलु मा इस्मिल्लाहि शै, अल्लाह के नाम से बढ़कर वजनी कोई चीज नहीं हो सकती। आप हदीस पढ़ते हैं मुस्लिम में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाहि तमलाउल मीज़ान, अल्हम्दुलिल्लाह कहना ये मीज़ान को भर देता है। अगर एक आदमी आपको कहे कि आप मेरी तारीफ में सिर्फ एक जुमला कहें और उसके बदले में मैं तुम्हें पूरा शहर खुल्दाबाद दे दूंगा, तो आप सोचेंगे ना कि एक जुमला तारीफ और उसके पर इतना बड़ा इनाम क्यों है, क्यों दे रहा है? अल्लाह तबारक व तआला कह रहा है, सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह कहना, सुबहान अल्लाह कहना, अल्लाहु अकबर कहना, ये मीज़ान को भर देता है। यानी तसव्वुर नहीं कर सकते इतनी नेकियां हमें अता की जाती है। ये सिर्फ तौहीद की बरकत है। इन जुमलों का मतलब यही होता है कि सारी तारीफें,
जितना भी तारीफ का मुस्तहिक है सिर्फ अल्लाह को करार दिया जाए। कायनात में किबरियाई और अजमत के लायक सिर्फ अल्लाह तबारक ताला की ज़ात, यही है अल्लाहु अकबर का मतलब। सुबहान अल्लाह का मतलब अल्लाह को बेआइब करार दिया जाए, अल्लाह के किसी मामले में, किसी फैसले के अंदर और अल्लाह के किसी भी चीज के अंदर, चाहे उसकी ज़ात हो, उसकी सिफात हो, कोई ऐब नहीं। अल्लाह से बढ़कर ना कोई काबिल तारीफ है, ना तारीफ को पसंद करने वाला और ना ही तारीफ के पर अजर अता करने वाला। यह है तौहीद की बरकतें। कहने का मेरा मतलब यह है कि कोई ये ना समझे कि आखरत की निजात अकीदे तौहीद के बगैर मुमकिन है। जहां जो बात कही जा रही है उसका मतलब वाज़ेह होना चाहिए। कोई ये ना समझे कि ना आखरत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात होगी और तमाम अहले ईमान बख्श दिए जाएंगे, लिहाजा हमें कोई काम करने की जरूरत नहीं है। यहां नेकी के नाम के पर फसाद बरपा होता है। बहुत सारे लोगों के अंदर एक बहुत बड़ी खराबी कैसे पैदा हुई, वो अपने भाइयों का हक दबा कर बैठे हुए हैं, बहनों का हक देने के लिए तैयार नहीं, अपने तिजारत के अंदर बेईमानी करते, धोखा देते हैं। क्यों? उन्हें पता है कि हर जुमा के दिन हम असर के बाद एक मखसूस दरूद है, उसे पढ़ लेंगे जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित भी नहीं। उसके पढ़ने के बाद हमारे 80 साल के गुनाह माफ हो जाते हैं। अब जब एक आदमी इस तरह की हदीसें सुनेगा तो क्या उसका मतलब निकालेगा? उसका मतलब यही निकालेगा कि जब एक मरतबा दरूद के पढ़ने के बाद मेरे 80 साल के गुनाह माफ हो गए, मैं कुछ भी करूं। लोगों ने एक रात बना ली है शबे बरत कि अगर हम इस रात में इबादत करेंगे तो हमारे साल भर के सारे गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। तो नतीजा क्या होता है? जब सारे गुनाह माफ हो गए, कुछ भी करो। ये लोगों के दरमियान नेकी के नाम के पर फसाद, बिदात की बड़ी खराबियों में से खराबी यह है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजाहत की कि यह सगीरा गुनाह है। पहली बात तो यह कि जो रातें हमने बनाई वो साबित ही नहीं। शबे कद्र जिसकी अजमत और फजीलत में पूरी एक सूरह नाजिल भी, हम उसकी कद्र नहीं करते, जिसका नाम ही शबे कद्र है। 1000 महीने की इबादत से बेहतर है उस रात को इबादत करना। हमारे नसीब उसकी कोई अहमियत नहीं, जबकि उसकी फजीलत बयान की गई। ये बिदात के नुकसान होते हैं कि सुन्नत की अहमियत हमारे दरमियान कम हो जाती है। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदीस जो बयान की जाती है उसके माकबल यानी उसका पसे मंजर क्या है, उसका नतीजा क्या है, दीगर अहादीस के अंदर क्या तफासिल है, उसके बगैर हम सही माना तक नहीं पहुँच सकते। लोग इस तरह एक तो खराफात बिदात को जन्म देते हैं और उसके बाद नतीजा ये होता है कि इन बिदात और खुराफात के नतीजे में बुराइयां जन्म लेती हैं। इंसान गुनाहों पर दिलेर होता है जब उसे पता है कि मेरे सारे गुनाह बख्श दिए गए, या मैं एक रात को इबादत करूंगा या जुमा के दिन मैं दरूद पढ़ूंगा असर के बाद, मेरे 80 साल के गुनाह बख्श दिए जाएंगे, तो वो क्यों गुनाहों के बारे में दिलेर नहीं होगा? उसे पता है कि माफी मिलने वाली है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहां पर फजीलतें बताई भी तो वहां सगाए रहे, छोटे गुना, बड़े गुना उसके लिए बाकायदा तौबा करना होगा एहतमाम के साथ। और वहां पर भी आपने तफरीक की कि अल्लाह तबारक व तआला के हुकूक और बंदों के हुकूक दोनों के दरमियान फर्क है। लोग कहते हैं ना कि अगर हमने लोगों को चक्कर दिए तो काबतुल्लाह का चक्कर लगाने से वो चक्कर खत्म नहीं होगा। लोग यहां लोगों को धोखा देते हैं, जाकर काबतुल्लाह का तवाफ करते हैं, समझते हैं कि हमारे गुनाह माफ होंगे। नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिर्फ एक अमल कि अपनी वफात से चंद रोज कबल मिंबर के पर तशरीफ लाए और कहा कि अगर मैंने किसी का कुछ लिया है या तो अगर किसी को तकलीफ पहुंचाई है तो आज वो अपना कर्ज ले ले, अपना बदला ले ले। जब नबी को इस मामले के अंदर नहीं बख्शा जाएगा तो आम उम्मतियों की बिसात क्या रह जाती है? हुकूकुल इबाद आखरत में बख्शा नहीं जाएगा, अल्लाह तबारक व ताला के जिम्मे नहीं होगा, वो बंदों का बंदों के हवाले किया जाएगा। एक एक नेकी के लिए इंसान तरसेगा। ये सारे माहौल, सारे हालात, इन सारी चीजों का इल्म होना जरूरी है। कोई ये ना समझे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत में जाने का रास्ता बता दिया तो एक लाइन को पकड़ने के बाद हम जन्नत पहुंच गए।
आपको बकिया सारी खराबियों और बहुत सारी गलतियों से बचते हुए वहाँ तक जाना है। तो फौज अजीम का मतलब ऐसी कामयाबी जिसमें किसी जगह के पर आपको पकड़ा ना जाए, कहीं आपको नाकामी का मुंह ना देखना पड़े, डायरेक्ट आप जन्नत तक जाए। उसके लिए लाजिम है कि आपका अकीदा सही होना चाहिए, आपके मनहज के अंदर खराबी नहीं होना चाहिए, वरना मामला बहुत बेकार होगा, बड़ा संगीन होगा। जन्नत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ, जैसा कि आज के खुतबे का मौजू है, मैंने खुतबे मसनूना के फौरन बाद एक रिवायत को पेश किया। दुनिया में तो हम देखते हैं कि हर इंसान साथ चाहता है और इंसान को उसके साथियों की बुनियाद के पर इज्जत मिलती है। एक आदमी अगर बड़े लोगों के दरमियान बैठता है तो लोग उसको इज्जत के साथ देखते हैं कि बड़े लोगों के साथ इसका बैठका है, और इंसान ऐसे लोगों को तलाश भी करता है। कुरान मजीद ने बयान किया, कारोल जब सज धज कर और नाज व नेमतों के अंदर पला हुआ लोगों के दरमियान तकबुराना अंदाज से चलते हुए जा रहा था, तो दुनियादारों ने कहा, या लैतलना मिसल मा उतिया कारून, काश हमें कारून की तरह इज्जत मिलती, कारून की तरह दौलत मिलती और कारून की तरह दुनियावी जिंदगी के ऐश इशरत के सामान मिलते, ये तो बड़ा नसीबे वाला है। तो इंसान दुनिया की चीज़ों को देखने के बाद उसमें अपने आप को ढालने की कोशिश करता है, लेकिन अहले ईमान का शेवा ये नहीं है। अहले ईमान, इन लोगों की मोहब्बतें दुनिया में ईमान के साथ जुड़ी होती है और आखरत में भी ईमान के साथ जुड़ी होगी। हजरत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला जंगे बद्र के मौके पर इनके भाई जो कि काफिर थे और एक अंसारी साहबी उन्हें कैदी बना रहे थे, कहा कि इन्हें अच्छे तरीके से बांधना, इनकी माँ इन्हें फिदिये के तौर के पर दूध वाली ऊँटनियाँ देगी। उन्होंने कहा कि मुसअब तुम मेरे भाई हो, मेरे बारे में ऐसी बात कर रहे हो। उन्होंने कहा कि नहीं, ये अंसारी मेरा भाई है, तुम नहीं। यहाँ ईमान के रिश्ते देखे जाते हैं, खून के रिश्ते नहीं। कुरान ने उसी चीज़ को बयान किया सूरह ज़ुख़रुफ़ में, अलखिल्लाउ यौमइज़िन बाअदुहुम लिबादिन अदुव्वुन लिल्मुत्तक़ीन। क़यामत के दिन जहाँ कुरान मजीद ये कहता है कि बाप बेटे का, बेटा बाप का नहीं होगा, वहाँ कुरान कह रहा है कि एक रिश्ता बाकी होगा, ये रिश्ता दुनिया में भी अटूट होता है और आखरत में भी अटूट रहेगा, और वह है ईमान का रिश्ता। कहा सारे लोगों के दरमियान दुश्मनियाँ होगी, हर कोई एक दूसरे से भागेगा, लेकिन अहले ईमान अहले तक्वा ये वहाँ पर भी अपनी दोस्ती के पर कायम होंगे। अकीदे का एक बहुत अहम बाब है अलहुब्बुलिल्लाह वलबुग्दुलिल्लाह, मोहब्बत अल्लाह तबारक व ताला के लिए, दुश्मनी अल्लाह तबारक व ताला के लिए। ये मेयार है अकीदे का, जिसे वला और बरा से ताबीर किया जाता है, यानी अल्लाह के लिए दोस्ती और अल्लाह के लिए दुश्मनी। अगर कोई हमारा अहम अकीदा है, हमारे मनहज के पर है, किताब व सुन्नत के पर कायम है, दुनिया के किसी भी हिस्से में है, वह हमारा भाई है, उससे हमारी मोहब्बत अपने खूनी रिश्ते से कहीं ज़्यादा शदीद होनी चाहिए। आगे वो चीज़ आ रही है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान भी किया। तो ये मेयार है अहले ईमान का, ये रिश्ता कभी नहीं टूटने वाला। तो ये असल मेयार है, इसी के पर सारे मामला तय होने वाले हैं, चाहे वो दुनिया के हो या आखरत के हो। अब जो चीज़ मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ, वो भी जन्नत में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ जन्नत में चाहिए, इसका मतलब ये कि जन्नत तो मिलेगी, सोने पर सुहागा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ हो। मजमू ज़वायद की एक रिवायत, जिसे इमाम तबरानी ने रिवायत किया हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से, और मजमू ज़वायद में हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से मरवी है। ये कहते हैं जा रजुलुन इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक सहाबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आकर कहने लगे कि आप मेरे नज़दीक मेरी जान, मेरे माल, मेरी औलाद हर चीज़ से ज़्यादा महबूब है। व इन्नी लाकूनु फिल बैत, मैं घर में होता हूँ और आपकी याद सताती है तो मैं आपके पास आ जाता हूँ, आपको आपका दीदार करता हूँ। ये मोहब्बत है, इंसान अपने बीवी बच्चों के दरमियान सब भूल जाता है, लेकिन सहाबा का आलम यह था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी शदीद मोहब्बत थी
कि आप अपने बी बच्चों के दरमियान हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद सताती थी, बी बच्चों को छोड़ दिया करते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते। उसके बाद उन्होंने कहा वही दादा कर तू मौती व मौतक, जब मैं मेरी और आपकी मौत को याद करता हूँ। एक सहाबी खुले लफ्ज़ों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं कि मेरी और आपकी मौत। अब यहाँ लोगों ने ये अजीब व गरीब अलमिया बना लिया है, कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात नहीं पाए बल्कि पर्दा कर गए हैं। क्या मतलब होता है पर्दा करने का? इस तरह के अल्फाज या इस तरह का अकीदा ना तो असहाब किराम में था ना असलाफ किराम में, ये बाद में लोगों ने बनाया। अगर लफ्ज मौत ये नबी की शान में गुस्ताखी है तो बताइए कि उस सहाबी से बड़ा गुस्ताख कौन जो खुद कह रहे हैं कि अल्लाह के रसूल मैं जब आपकी और मेरी दोनों की मौत को याद करता हूं। वहां सहाबा भी मौजूद है, किसी ने एतराज नहीं किया, ना तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एतराज किया ना वही नाजिल भी उसके पर एतराज हुआ, तो हम फिर इसके पर एतराज करने वाले होते कौन? अगर कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए लफ्ज़ मौत या वफात के पर तनकीद करता है तो एतराज़ करता है तो हकीकत में वो कुरान और हदीस के पर अल्लाह तबारक व तआला के फैसलों पर एतराज़ करता है। ये हमारे पर एतराज़ नहीं है। अगर गुस्ताखी का फतवा है तो फिर कुरान मजीद के पर लगाओ। सूरह आल इमरान अल्लाह तबारक व तआला मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहता है वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रसूल है। कद खलत मिन कबलिहि रुसुल, आपसे पहले बहुत सारे रसूल आए और दुनिया से चले गए। अफइम्माता औ कुतिला, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मौत आ जाए या तो आपको शहीद कर दिया जाए। इन कलबतुम अला काबिकुम, तुम अपने एड़ियों के बल दीन से फिर जाओगे। ये कुरान मजीद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कह रहा है। सूरह ज़ुमर में डायरेक्ट खिताब करके कह रहा है अल्लाह इन्नका मय्यितु व इन्नहुम मय्यितून, ऐ नबी आपको भी मौत आनी है और इन काफिरों को भी मरना है। क्यों एतराज है? यह कुरान और हदीस से लोगों को दूर करने का मकसद यही है ताकि अपनी मनमानी फिक्रों को लोगों के ज़हनो दिमाग के पर मुसल्लत किया जा सके। तो साहबी ने कहा कोई इख्तिलाफ नहीं, इख्तिलाफ हमारे दरमियान है, किताब व सुन्नत में कोई इख्तिलाफ नहीं। जो कुरान और हदीस में ताबीरात, जो अकीदा, जो फिक्र पेश की जा रही है वो हम मानेंगे। वो कह रहे हैं कि जब आप और मेरी दोनों की मौत वाके हो जाएगी तो आप रफात अमान नबीन, जब जन्नत में दाखिल होंगे आप जन्नत में दाखिल होंगे और मैं भी जन्नत में दाखिल होंगा, आप नबियों के साथ बुलंद तरीन मकाम पर होंगे और जब मैं जन्नत में दाखिल होंगे खशीतु अल्लाह अराक, मुझे डर लग रहा है, मुझे इस बात का अंदेशा है मैं आपका दीदार नहीं कर पाऊंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई जवाब नहीं दिया। उसके बाद थोड़ी ही देर में हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम सूरह निसा की इस आयत को लेकर नाजिल हुए। बात किसकी हुई? मोहब्बत की, कि अल्लाह के रसूल मुझे आपसे शदीद मोहब्बत है। आयत नाजिल हुई इताअत की, कहा वमन युतिअल्लाह वर रसूल, जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा तो नतीजा क्या होगा? फौलाइका मअन नबीयीन, वो नबियों के साथ होगा। व सिद्दीकीन, सिद्दीकीन अल्लाह के सबसे सच्चे बंदों के साथ होगा। व शुहदा, शहीदों के साथ। व सालेहीन, और अल्लाह के नेक बंदों के साथ होगा। व हसन उलाइका रफीका, इससे बढ़कर रफाकत, दोस्ताना संगत क्या हो सकती है? तो अल्लाह के रसूल की और अल्लाह की इताअत ये जन्नत में नबियों की रिफाकत का जरिया है। हम चाहते हैं और यकीनन हर मुसलमान की ख्वाहिश होनी चाहिए, अगर किसी मोमिन के दिल में ये ख्वाहिश नहीं है तो उसे अपने ईमान का जायजा लेना होना चाहिए। इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत अल्लाह तबारक व तआला के बाद सबसे शदीद होनी चाहिए। आपने साफ कहा ना, जब तक कि मैं दुनिया के तमाम लोगों से ज़्यादा महबूब ना बन जाऊँ तो उस वक्त तक तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं होगा, हमारा ईमान नाकिस होगा। तो हम चाहते हैं और यकीनन हर किसी की ख्वाहिश है, उसके लिए हमें अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करना होगा। ये सबसे पहला और अहम बाब है कि हम चाहते हैं
कि जन्नत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ मिले, तो उसकी बुनियाद है कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत व फरमाबरदारी करें। दूसरी रिवायत जिसे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने नकल किया, एक सहाबी आए, देहाती थे, डायरेक्ट आकर सवाल करने लगे, अल्लाह का रसूल ये बताइए मतसात वक़ाइमा, क़यामत कब आएगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी से महव गुफ्तगु थे, बात सुनी, जवाब नहीं दिया। जब बात ख़त्म हो गई तो पूछा अयन असाइल, सवाल करने वाला कहाँ है? वो वहीं मौजूद थे, उन्होंने कहा कि अल्लाह का रसूल यहाँ मौजूद हूँ। तो कहा सवाल क्या था? कहा कि क़यामत कब आएगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वमा आदतल्लाहा, तुमने क़यामत की क्या तैयारी की है? ये बहुत अहम सवाल है। हर कोई क़यामत, क़यामत की निशानियाँ, दज्जाल के बारे में जानना चाहता है, लेकिन क्या दज्जाल से बचने के ज़राए हमारे पास हैं? वो ईमानी पावर है? लोग कहते हैं कि दज्जाल के बारे में, आज छोटे छोटे दज्जालों के फितने का शिकार हो जाते हैं, आप खुद देख रहे हैं ना, ये पीर वली जिनको कहा जाता है, मज़ारों के ऊपर जो ढोंग रचे जाते हैं, ये झाड़ फूंक करने वाले लोगों के साथ शोबाबाजियां करते हैं, थोड़ी थोड़ी चीज़ों के ऊपर हमारा ईमान डगमगाने लगता है, बिकने लगता है। इस कमज़ोर ईमान के साथ हम दज्जाल का मुकाबला करेंगे जो कि इतना पावरफुल होगा कि एक आदमी को जगह के पर काट कर दोबारा जिंदा कर देगा। इतनी बड़ी शोबाबाजी तो आज किसी के पास नहीं, उसके हाथों में जन्नत और जहन्नम होंगे ज़ाहिरी तौर पर, हकीकी तौर पर नहीं। इतना बड़ा फितना होगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत तक इससे बड़ा कोई फितना नहीं होगा। हर नबी ने अपनी उम्मत को दज्जाल के फितने से आगाह किया। हम उसकी बात करते हैं, ये छोटे छोटे दज्जालों से बच नहीं पाते, इतने बड़े दज्जाल से कहाँ बच पाएंगे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असल सवाल की जानिब फेर दिया, कहा कि उसकी तैयारी क्या है। हर कोई क़यामत की निशानियाँ, क़यामत कब वाक़े होगी, कैसे वाक़े होगी, क्या होगा, हर कोई जानना चाहता है। उसके लिए लाजिम है तैयारी हो। आप अगर परीक्षा, इम्तिहान देना चाहते हैं, एग्ज़ाम देना चाहते हैं, उसके लिए तैयारी करनी होगी। सिर्फ एग्ज़ाम की डेट मालूम होने से आप कामयाब नहीं हो सकते, या तो आपका इम्तिहान बेहतर नहीं हो सकता। इम्तिहान का बेसब्री से इंतज़ार वो करता है जिसने उसके लिए तैयारी की हो। वो मुंतज़िर होता है कि कब वक्त आए और फिर उसके बाद मैं एग्ज़ाम देने के बाद कामयाब हो जाऊँ। उसके लिए तैयारी कीजिए वैसी। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असल जानिब सवाल को फेरा। उन्होंने क्या कहा? अल्लाह के रसूल, मैंने ज़्यादा तो कुछ नहीं किया है, बस इतना है कि मैं अल्लाह और उसके रसूल से बहुत मोहब्बत करता हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? अंता मामन अहबबता, कि तुम उन्हीं के साथ होगे जिससे तुम मोहब्बत करते हो। लेकिन ये मोहब्बत वो नहीं है जो हम ज़बान से करते हैं। असाब इकराम की मोहब्बत ज़बानी नहीं थी, वो नबी के एक इशारे के पर अपनी जान, माल, वक्त, सारी चीज़ों को कुर्बान करने के लिए तैयार रहा करते थे। हजरत दीनारिया, दीनारिया कबीले की एक सहाबिया, जंग उहद में उनके भाई, बेटा, यहाँ तक के बाप और उसके बाद शौहर भी शहीद, चार चार करीबी रिश्तेदारों के बारे में यके बाद दीगर खबरें आती हैं, अपने आंसुओं के पर काबू पाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खैरियत दरियाफ्त करती है। यह है मोहब्बत के सारे रिश्तों के पर, सारी शहादतों के पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत गालिब थी। यह असहाब इकराम की मोहब्बत है, ये इश्क रसूल का जो दावा किया जाता है वो नहीं है, ये हकीकी मोहब्बत है। इन्नल मुहिब्बा लिमा युहिब्बुल मुती, इंसान जिससे मोहब्बत करता है उसका मुती होता है, फरमाबरदार होता है, उसके कहे के मुताबिक चलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी को देखा सोने की अंगूठी पहने हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये मोमिन के लिए हलाल नहीं है, उन्होंने उसको निकाल कर फेंक दिया। सहाबा ने कहा कि उसे उठा लो, किसी और चीज़ में इस्तेमाल करो। कहा कि नहीं, जिस चीज़ को नबी ने छोड़ देने का हुक्म दिया मैं उसको इस्तेमाल नहीं कर सकता। ये मोहब्बत थी, नबी के लिए सब छोड़ देने के लिए और नबी के लिए सब कुछ करने के लिए तैयार, ये मोहब्बत है। और उसी मोहब्बत का दावा यहाँ सहाबी ने किया। हजरत अनस रज़ी अल्लाह तआला ने कहते हैं कि इस हदीस को सुनने के बाद हम बहुत खुश हुए। उसके बाद वो कहते हैं कि मुझे अबू बकर सिद्दीक से मोहब्बत है,
मुझे हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मोहब्बत है और मैं उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे इन्हीं लोगों के साथ रखेगा, ये मोहब्बत है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शदीद मोहब्बत जिसमें इताअत व फरमाबरदारी होती है, ये चीज़ हमें जन्नत में ले जाने का ज़रिया बनने वाली है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और प्यारी बात बयान फरमाई, ये ख़ास तौर से उन लोगों के लिए है, वो अहले ईमान जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने नहीं थे, जिन्होंने आपका दीदार नहीं किया। सुनन दारमी की रिवायत में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये सारे मौजूद थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हमारे दरमियान सबसे बेहतर कौन है। तो आसल जब से हमने इस्लाम को कबूल किया और आपके साथ जिहाद किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया नाम कौमुन यकूनून मिन बादिकुम, ऐसे लोग जो तुम्हारे बाद आएंगे, तुम्हारे दरमियान नहीं है, युमिनून बी वलम यरौनी, कि जिन्होंने मेरे पर ईमान लाया लेकिन मुझको देखा नहीं। ये वो लोग हैं जो शदीद मोहब्बत करने वाले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर चीज़ को अगर आप देखेंगे, बुनियादी चीज़ इताअत और मोहब्बत के दायरे में घूम रही है। अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत शदीद होगी तो इताअत उसी अंदाज की होगी। अलामा जी एक सहाबी हजरत रबिया बिन काब असलमी रज़ी अल्लाह ताला मुस्लिम की रिवायत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत किया करते थे। तो एक मरतबा उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कहा कि मांगो तुम क्या मांगते हो, खुश हुए उनकी खिदमत से। तब उन्होंने अपनी दुनिया नहीं मांगी, दुनिया की कोई कामयाबी कोई साजो सामान नहीं, सीधा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया बुनियादी नुक्ता, कहा कि असअलू का मुराफ़क़त का फिल जन्नत, अल्लाह के रसूल मैं जन्नत में आपका साथ चाहता हूँ। अगर वो चाहते तो ये भी कह सकते थे कि मुझे जन्नत चाहिए, लेकिन कहा मैं जन्नत में आपका साथ चाहता हूँ, यानी इसमें जन्नत भी मिलने वाली है और नबी का साथ भी मिलने वाला है। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अब गैर दालिक, क्या कोई और मुतालबा है, कोई और ख्वाहिश है? कहा कि नहीं, बस इतनी ही है। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ठीक है, अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह तुम्हें जन्नत में जिस तरह दुनिया में हम साथ में हैं आखरत में जन्नत में भी रखे, तो फिर एक काम करो फाइनी अला नफ्सी कभी कसरत सुजूद, मेरी मदद करो कसरत सुजूद के साथ। कसरत सुजूद का मतलब यह है कि ज़्यादा से ज़्यादा नमाज़ें अदा करना, यानी फ़र्ज नमाजों के अलावा नफलों का सुन्नत का सुन्नत मुअक्कदा इन सारी चीज़ों का एहतमाम करना, ये तुम्हें जन्नत में मेरे साथ का ज़रिया बनेगी। तो हम भी अगर चाहते हैं कि हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ जन्नत के अंदर मिले तो फिर नमाजों का खुसूसी एहतमाम करना होगा, सिर्फ फ़र्ज नहीं, फ़र्ज़ के अलावा नफलों का एहतमाम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फ़ाइनी अला नफ्सिक बिकसरत सुजूद, अपने आप के पर ज़्यादा से ज़्यादा सजदों को लाजिम करार दो। अलावा जी चंद और अहम बातें हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों के बारे में बयान की जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जन्नत में रहेंगे या तो करीब तर होंगे। उसमें से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस बयान फरमाई सुनन अहमद की, कहा अला उखबिरुकुम बि अहब्बिकुम इलैया व अक्रबकुम के व अक्रबिकुम, क्या मैं तुम्हें ऐसे लोगों के बारे में ना बताऊं कि जो मेरे नज़दीक तुम लोगों में सबसे ज्यादा महबूब और क़यामत के दिन मेरे सबसे करीब रहने वाले हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने कहा क्यों नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अहसनुकुम खुलुका, जिनके अखलाक तुम में सबसे बेहतर हो, यानी अल्लाह के साथ साथ। अभी आपने देखा हदीस में बयान किया गया कि अल्लाह तबारक व ताला की कसरत से इबादत, यानी अल्लाह का जो फरीज़ा अल्लाह का जो हक है वो अदा करना है। अब यहाँ जो बयान किया गया है हुस्न अखलाक का ताल्लुक लोगों से है, चाहे आप घर में रहें, दोस्तों के साथ रहें, पड़ोसियों के साथ आपके ताल्लुकात, रिश्तेदारों से, दोस्तों से, तिजारत कर रहे हैं तो तिजारत के वक्त, अगर आप किसी जगह के पर मुलाजिम हैं तो मुलाजिम की हैसियत से, जहां कहीं पर भी हो आपके अखलाक बेहतर होने चाहिए, चाहे वो ज़बानी मामलात हो या तो किरदार के मामलात। तो अल्लाह और बंदे दोनों के साथ मामलात बेहतर होने चाहिए। दो चीज़ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की है, यतीम की किफालत,
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यतीम की किफालत करने वाले को कहा, अना व काफिलुल यतीम कहा तैनी फिल जन्ना, बुखारी की रिवायत, मैं और यतीम की किफालत करने वाला जन्नत में इन दो उंगलियों की तरह होंगे, बिल्कुल बाजू बाजू में है, जैसा कि इन दो उंगलियों के दरमियान कोई तीसरी उंगली नहीं, इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इसके दरमियान कोई तबाउत नहीं होगा, दूरी नहीं होगी, फासला नहीं होगा। बहुत बड़ी नेमत है। यहाँ ज़िमनन एक बात मैं कहता चलूँ, शरीयत ने हमें यतीम खाने का तसव्वुर नहीं दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में कोई यतीम खाना कायम नहीं किया। सबसे बेहतर घर आपने कौन सा कहा? जिसमें किसी यतीम की किफालत की जाती हो। अगर हम उसे एक यतीम खाने में डालते हैं, उसे एहसास दिलाते हैं कि तू समाज का कटा हुआ इंसान है, तू ऐसा इंसान है जिसे आम लोगों के साथ नहीं बल्कि किसी अलग जगह पर रखना चाहिए, उसे एहसास दिलाया जाता है। आपने सबसे बेहतर करार दिया वो घर जिसमें यतीम की किफालत की जाए, कि अगर उसका बाप नहीं है तो कोई बाप की जगह रहकर उसे बाप की शफकत और मोहब्बत दे, माँ नहीं है तो कोई माँ की जगह रहकर माँ की ममता और मोहब्बत लुटाए, अगर उसके भाई बहन नहीं है तो घर में ऐसे बच्चे हो जो भाई और बहन की जगह रहकर उसका साथ निभाए। नफ्सियात, इंसान की साइकोलॉजी बहुत अहमियत रखती है, और इस्लाम सबसे अजीम दीन है, तो इन चीज़ों का लिहाज इस्लाम नहीं करेगा तो कौन करेगा? तो इस्लाम में तसव्वुर नहीं है। यतीम खाना बनाने से बेहतर है अपने घर में किसी यतीम को रखकर उसकी किफालत कीजिए। उसी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर बयान किया। चूँकि ये अमल मुसलसल है, ऐसा नहीं है कि कभी कभी ऐसा होता है कि ठीक है, एक आदमी आपके पास आया, उसे 1000-2000 की ज़रूरत थी, आपने दे दिया, मामला ख़त्म हो गया। लेकिन यतीम की किफालत आपको 24 घंटे उसे अपने साथ रखना है, उसकी परवरिश करना है, उसकी तालीम तरबियत सारी चीज़ें हैं। तो चूँकि अमल बहुत लंबा है, लिहाजा अजर भी अल्लाह के यहाँ पर बहुत बड़ा है। और दूसरी चीज़, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटियों के ताल्लुक से कहा, जैसा कि सही मुस्लिम की रवायत में है कि मन आला जारियतैनि हत्ता तबलुगा जा यौमल क़ियामति अना वहुवा वदम असाबियहु। यतीम की किफालत करने वाला और बच्चियों की परवरिश करने वाला, दोनों के बारे में आपने एक ही चीज़ इस्तेमाल की, जिस तरह ये दोनों उंगलियाँ हैं करीब करीब की। तो बच्चियों की ख़ास तौर से आज के ज़माने में हम देख रहे हैं, हर दौर में मुश्किल रहा है और आज भी, बच्चों के मुकाबले में इंसान बच्चियों की फ़िक्र ज़्यादा करता है, वो कमज़ोर होती है, और बच्चों के मुकाबले में उनके उनकी तरबियत, उनके पर निगरानी रखना, उनकी ज़रूरियात को पूरा करना ज़्यादा मुश्किल होता है। तो जितना ज़्यादा मुश्किल अमल है, अल्लाह के यहाँ अज्र भी उतना ज़्यादा है। कि अगर कोई दो बच्चियों की बेहतरीन तरबियत करता है और वो बालिग हो जाती है बुलूगत तक और अच्छी जगह निकाह कर देता है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो मेरे बिल्कुल करीब होगा क़यामत के दिन जन्नत में। तो ये चंद अफराद हैं जिनके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, और भी बहुत सारे अफराद हैं जिनके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये लोग जन्नत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होंगे। मैंने कुछ लोगों का तज़किरा किया। अगर बुनियादी चीज़ देखी जाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और आपकी मोहब्बत और अल्लाह के हुकूक को सही तौर पर अदा करना, बंदों के हुकूक को सही तौर पर अदा करना, ये बुनियाद है अल्लाह तबारक व तआला का अज्र और उसकी जन्नत पाने का, साथ साथ मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफाकत। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि परवरदिगार हमें उन लोगों में शामिल कर जो जन्नत में जाएँ और जन्नत में जाने के साथ मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफाकत पाएँ। हमें ऐसे अमाल की चाहे तेरी इताअत हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हो, तेरे हुकूक़ की अदायगी हो, बंदों के हुकूक़ की अदायगी हो, हुस्न अखलाक हो, यतीम की किफालत हो, बच्चियों की बेहतरीन परवरिश हो, कोई भी चीज़ हो, जो भी मिल सके परदिगार हमें उसे इख्तियार करके उस राह के पर चलने की तौफीक इनायत फरमा, और उसके बदले में जो अजर तूने रखा है जन्नत और जन्नत में मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफाकत, हमें वो चीज़ अता फरमा। आमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जव्वादुन करीम मलिकुन बरूफुर रहीम।